तो बहुत बढ़िया, कैसे हो आप? हमारे शरीर में पांचों इंद्रियां होती है। आंखें, नाक, जीवा, त्वचा और कान। इन पांचों इंद्रियों में से हम इस कान के बारे में जानेंगे। आप जब छोटे से लेकर बड़े होते हो तब आप ज्यादातर समय आपकी सुनने की शक्ति खो देते हो। तब हमारी कान की जो हियरिंग स्पेक्ट्रम होती है वो एकदम एक्सट्रीम पोजीशन पर जा चुकी होती है। तो इसीलिए अगर आपकी एज अगर ज़्यादा हो तो आपको सुनने की शक्ति, आपकी जो सुनने की शक्ति है वो कम हो जाएगा। तो एक क्वेश्चन हमारे दिमाग में ज़्यादातर समय होती है कि हमारे कान का एज क्या है। तो ये जानने के लिए कि हमारे कान का एज क्या है, मैं आपको कुछ साउंड सुनाऊंगा और आपको अभी कमेंट करके बताना होगा कि आप वो साउंड सुन पा रहे हो या फिर नहीं। मैं आपको पहले 8000 हर्ट्ज की साउंड सुनाऊंगा। क्या आप सुन रहे हो? ठीक है, अगर आप 8000 हर्ट्ज की साउंड सुन पा रहे हो तो आपके दोनों कान सही सलामत है और जिंदा भी है और इतनी हर्ट्ज तक सभी वो साउंड सुन सकते हैं। तो इसके बाद मैं आपको 12000 हर्ट्ज की साउंड सुनाऊंगा। अगर आप ये साउंड सुन पा रहे हो तो आपकी एज 50 से नीचे है। इसके बाद मैं आपको 15000 हर्ट्ज की साउंड सुनाऊंगा। क्या आप सुन लिए? अगर आप सुन पा रहे हो तो आपकी एज 40 से नीचे है। और इसके बाद मैं आपको 16000 हर्ट्ज की साउंड सुनाऊंगा। अगर आप सुन पा रहे हो तो आपकी एज 30 से नीचे है। और इसके बाद मैं 70000 हर्ट्ज की साउंड सुनाऊंगा। अगर आप ये भी सुन सकते हो तो आपकी एज सही में 24 के नीचे है। और इसके बाद मैं 19000 हर्ट्ज की साउंड सुनाऊंगा। क्या आप वो साउंड सुन पा रहे हो? अगर आप वो साउंड सुन पा रहे हो तो आपकी एज 20 से नीचे है। आप कितने हर्ट्ज की साउंड सुन पाए हो प्लीज कमेंट करके बताइए मुझे। अगर आप 19000 हर्ट्ज की साउंड तक सुन पा रहे हो तो आप श्योर अंडर 20 एज के हो। मेरे मैक्सिमम व्यूअर अंडर 20 ही होती है, मगर सभी अंडर 20 एज वाले लोग सभी साउंड थोड़ी सुन सकते हैं। मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूँ? क्योंकि ये आपके लीवर और स्किन पर डिपेंड होता है कि आप सभी साउंड सुन सकते हो या फिर नहीं। अगर आप अपनी कान की भीतर में देखें तो आप देख सकते हो कि आपके कान की भीतर में बहुत सारे नर्व सेल्स होती है जो बहुत ही छोटे छोटे होते हैं। और वो नर्व सेल में हेयर होता है और ये नर्व सेल पर डिपेंड होता है कि आप वो 20 एज से नीचे वाले होने के बाद भी वो सभी साउंड सुन सकते हो या फिर नहीं। नर्व सेल में जो हेयर होती है वो डिफरेंट साउंड फ्रीक्वेंसी को लेती है और सुनने के बाद, यानी कि वो प्रोसेस करने के बाद हेयर में, नर्व की हेयर में प्रोसेस करने के बाद वो हमारी ब्रेन में वो साउंड समझने के लिए सिग्नल भेजती है वो नर्व सेल। और आपकी जब एज बढ़ती है तब आपकी कान की नर्व सेल बाहर की विभिन्न साउंड की वजह से डैमेज होने की प्रोसेस चलती रहती है। इसीलिए आप जब बूढ़े होते हो तब आपकी सुनने की शक्ति खो जाती है। तो एक क्वेश्चन हमारे दिमाग पर आती है कि बूढ़े लोग हायर फ्रीक्वेंसी साउंड क्यों नहीं सुन पाते। हायर फ्रीक्वेंसी साउंड से मुझे याद आया कि आपने अगर अभी तक वो यानी और लॉरल वाली वीडियो अभी तक आपने नहीं देखा तो अभी के अभी जाए
और देखिए एंड स्क्रीन में, डिस्क्रिप्शन में और आई बटन में दे दूंगा उसका लिंक। तो बूढ़े लोग हायर फ्रीक्वेंसी साउंड क्यों नहीं सुन पाते? क्योंकि बूढ़े लोग की कान में जो नर्व सेल होती है वो डैमेज होने के कारण नर्व सेल की हेयर ठीक से समझ नहीं पाता, इसीलिए ब्रेन में वो सिग्नल नहीं पहुंचाता। जो साउंड सुने हैं उस साउंड की सिग्नल ब्रेन तक नहीं पहुंचाता, इसीलिए बूढ़े लोग हायर फ्रीक्वेंसी साउंड जो नर्व सेल से होकर ब्रेन में नहीं पहुंचाता वो नहीं सुन पाते। और अगर आपको कुछ डाउट है तो प्लीज़ कमेंट कीजिए, जल्दी से जल्दी रिप्लाई देने की कोशिश करूँगा। और आपकी अगर लाइफ में कुछ प्रॉब्लम है तो प्लीज़ कमेंट कीजिए, नेक्स्ट वीडियो में मैं आपकी प्रॉब्लम सॉल्व कर दूँगा। असल में मुझे लोगों की लाइफ प्रॉब्लम सॉल्व करने में भी अच्छा लगता है। अगर आप अभी तक ये वीडियो देख रहे हो तो मुझे पता है कि आपको ये वीडियो बहुत ही अच्छा लगा। और आपको ये वीडियो अगर बहुत ही अच्छा लगा और अच्छा भी लगा, थोड़ा सा भी अच्छा लगा, तो प्लीज़ आप लाइक करना। और मैं जो जो कमेंट आपको करने को बोला हूँ उस कमेंट को ज़रूर करना, ये मेरा ऑर्डर है, प्लीज़ करना ही करना। और अगर आपको मेरा वीडियो और भी अच्छा लगा है तो प्लीज़ शेयर करना, क्योंकि शेयर करने से मुझे सब्सक्राइबर मिलेगा और सब्सक्राइबर मिलने से मैं और भी वीडियो बनाने की बहुत ही कोशिश करूँगा। और अगर आपको मेरा जो वॉच टाइम है वो अगर आपको बढ़ाना है, अगर मेरा थ्रेशोल्ड आपको ख़त्म करना है तो आपको मेरा वीडियो प्लीज़ देखना होगा, एंड तक देखना होगा। तो उसके बाद ही मेरा जो थ्रेशोल्ड है, जो 4000 आवर्स की थ्रेशोल्ड है, वो ख़त्म हो जाएगा। और यार भाई मैं तो बोलना तो भूल ही गया कि आप प्लीज़ मेरे फेसबुक पेज में लाइक करना, उसमें 100 से भी ज़्यादा लाइक और फॉलोअर हो गया तो आप ज़रूर जाकर लाइक करना। और मेरे इंस्टाग्राम में भी जाकर फॉलो करना और मेरे ट्विटर में भी जाकर फॉलो करना। और मैं मिलता हूँ अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। और रुकिए, मैं इस ऑडियो को अभी बना रहा हूँ तो प्लीज़ इस ऑडियो को सुनिए प्लीज़। मुझे पता है कि मैं बहुत ही देरी कर रहा हूँ, बहुत ही लेट कर रहा हूँ वीडियो अपलोड करने के लिए, प्लीज़ माफ़ कर दें, क्योंकि आपको तो पता ही है मैं साइंस लिया हूँ तो मन ना होने के बाद भी पढ़ना पड़ता ही है, तो आप समझ सकते हो, तो इसीलिए एक लाइक तो बनता ही है। तो मैं मिलता हूँ अगली वीडियो में, पता नहीं कब आएगा, तो बाय बाय। और अगर आप इस ऑडियो को ब्लैक स्किन होने के बाद भी अगर आप देख रहे हो, सुन रहे हो, तो रियली आप मुझे प्यार करते हो। और आप अगर मुझे प्यार करते हो तो प्लीज़ आप औरों से 10 गुना ज़्यादा आप शेयर करना। और लाइक 10 गुना ज़्यादा नहीं कर सकते, एक ही कर सकते हैं, तो आप जस्ट शेयर करिए, शेयर 10 गुना कीजिए। ओके, तो बाय। नौ मिनट की वीडियो तो मैं करूँगा ही भाई।